पशु प्रेमी नमस्कार। जिनको नींद नहीं आती, खांसी रेशा जुकाम बुखार है, जिनको बुखार है 2 पत्ते ले लो, अच्छी तरह से धो लो, सीधी तरफ से भी पत्ते को चाटो 10 बार, इस तरह भी 10 बार चाटो, फिर धो के गिलासों में डाल दो, फिर उनको शाम को भी 7 बजे इस तरह चाटो। जिस तरह का बुखार हो, रेशा जुकाम हो, वो ठीक हो जाता है। और जिसको नींद नहीं आती, रात को टेंशन परेशानी रहती है, सांस रुकता है, वो एक तरफ 11-12 पत्ते तकिए के नीचे रख ले, दूसरी तरफ लहसुन छिल के 12 फाड़ियाँ रख ले, उससे नींद भी आएगी, सांस रेशा जुकाम भी नहीं होगा। हाँ, मैं अगर बात बताना चाहता था कि इस तरफ ध्यान देना, आप बिल्कुल ठीक हो जाओगे, घबराना नहीं है। सांस रेशा जुकाम हमारे पास पूरा उपचार है, देसी गाय का श्वास भी आप अंदर खींचोगे तो उससे भी दमा ठीक हो सकता है। सबका कोटि कोटि धन्यवाद।